आज हम आए हुए थे कि वॉशिंग रेफ्रिजरेटर में जिसमें आवाज़ का प्रॉब्लम था और हम अपने उस्ताद के साथ आए हुए थे। अरे लिया छोटा उस्ताद है और फिर देखते ही फॉल्ट मालूम चल गया। ये तार जला हुआ था, तार पूरा जला हुआ था और राहुल अभी इस पर काम कर रहा है। अभी इसका LP जो कंप्रेसर का UVW टर्मिनल होता है, कंप्रेसर का जो UVW का टर्मिनल होता है वही जला हुआ था। फिलहाल हम बना के इसको काट के फिर से तार जोड़ देंगे, ओके हो जाएगा।